जमुना चौक पर एक केक वाला फ्रिज रिपेयर करने के लिए आया हुआ था। इस फ्रिज के अंदर जो प्रॉब्लम था, करंट आ रहा था, कंप्रेसर चालू नहीं हो पा रहा था। कंप्रेसर नहीं चालू होने का रीज़न जो है, इसका रिले जो है ये जल गया था। और एक अंदर का फैन मोटर होता है वो चल नहीं पा रहा था, जिसके कारण ये है पूरा सिस्टम अंदर। हमारे काम का एक्सपीरियंस और अनुभव दोनों ही कमेंट करके बॉक्स में डालना। पता करेंगे हम कौन से स्टेट से आप हमारा वीडियो देखते हैं।